हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। A1 स्टडी चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आज पूरा विश्व कोरोना जैसी महामारी से पीड़ित है और जो मरीज़ कोरोना से ग्रसित है उस मरीज़ के अंदर सांस लेने में तकलीफ़, कफ एंड तेज़ बुखार जैसे लक्षण दिखाई देने लगते हैं। दोस्तों, इस कंडीशन में पेशेंट को वेंटिलेटर पर रखा जाता है। दोस्तों, वेंटिलेटर मशीन का आपने इस दौरान बहुत बार नाम सुना होगा, तो आज हम बात करेंगे दोस्तों वेंटिलेटर मशीन के बारे में। दोस्तों, वेंटिलेटर मशीन का नाम आते ही हमारे दिमाग में हॉस्पिटल एंड आईसीयू की इमेज सामने आने लगती है। लेकिन दोस्तों, वेंटिलेटर मशीन का यूज़ क्यों और कैसे किया जाता है, इसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। दोस्तों, वेंटिलेटर मशीन एक तरह से लंग्स जो होते हैं, जो ह्यूमन बॉडी की जो फेफड़े होते हैं, उसी के आधार पर काम करती है। जैसे कि जो मरीज़ सांस लेने में तकलीफ़ महसूस करते हैं या वो सांस लेने में असक्षम है, उन मरीज़ के अंदर वेंटिलेटर मशीन का यूज़ किया जाता है। दोस्तों, जो आज की मॉडर्न टाइप की वेंटिलेटर मशीन है वो एक कंप्यूटराइज्ड वेंटिलेटर मशीन है, जिसे हम मैकेनिकल वेंटिलेटर मशीन भी कहते हैं। ये दोस्तों दो टाइप की हो सकती है, एक पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर मशीन एंड नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर मशीन। दोस्तों, जो पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर मशीन होती है वो लंग्स के अंदर एयर पुश करने का काम करती है, और जो नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर मशीन है वो एयर से CO2 को बाहर निकालती है एंड ऑक्सीजन प्रोवाइड करने का काम करती है। तो दोस्तों, वेंटिलेटर मशीन को रेस्पिरेटर के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, मैकेनिकल वेंटिलेटर मशीन का एक मॉडर्न वर्जन 1950 के अंदर खोजा गया, या मैं कहूँ उसको जो 1929 के अंदर जो वेंटिलेटर मशीन का आविष्कार हुआ था, उसको एक नया रूप दे करके 1950 के अंदर एक नई मशीन का आविष्कार किया गया, जो कि पोलियो, जिन पेशेंट के अंदर पोलियो हो जाता था उनके साथ साथ रेस्पिरेटरी पैरालिसिस देखने को मिलता था, उन पेशेंट के अंदर इस तरह की मशीन यूज़ की जाती थी। दोस्तों, इस तरह की जो मशीन है वो पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर मशीन कहलाती थी, और ये दो टाइप की हो सकती है, इन्वेजिव वेंटिलेटर मशीन एंड नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर मशीन। तो दोस्तों, हम बात करेंगे कि इन्वेजिव वेंटिलेटर मशीन क्या होती है और नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर मशीन क्या होती है। दोस्तों, इन्वेजिव वेंटिलेटर मशीन केवल हॉस्पिटल के अंदर ही यूज़ की जाती है, और नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर मशीन को घर पे भी यूज़ कर सकते हैं या होम बेस पे भी यूज़ की जा सकती है। इन्वेजिव वेंटिलेटर मशीन के अंदर दोस्तों पेशेंट के अंदर ट्यूब इंसर्ट की जाती है, ताकि उसको प्रॉपर रूप से एयर मिल सके और ऑक्सीजन मिल सके। तो दोस्तों, जो पेशेंट है जो कि सांस लेने में तकलीफ़ महसूस कर रहा है या वह सांस लेने में असक्षम है, उन पेशेंट्स को इस तरह की मशीन लगाई जाती है। इन्वेजिव वेंटिलेटर मशीन के अंदर जो ट्यूब है वो दो तरह से इंसर्ट कर सकते हैं। पहला है एंडोट्रेकियल इंक्यूबेशन के माध्यम से एंड दूसरा है ट्रेकियोस्टोमी के माध्यम से। पहला जो टाइप है दोस्तों, उसमें एंडोट्रेकियल इंक्यूबेशन के अंदर पेशेंट के अंदर उसके माउथ के एंड नोज़ के थ्रू एक ट्यूब इंसर्ट की जाती है और उससे ऑक्सीजन प्रोवाइड की जाती है। एंड दूसरी है ट्रेकियोस्टोमी। ट्रेकियोस्टोमी के अंदर दोस्तों जो पेशेंट की ट्रेकिया होती है उसके अंदर एक छोटा सा होल करके या छेद करके उसके अंदर एक ट्यूब इंसर्ट कर दी जाती है, ताकि उसकी जो लंग्स हैं, और लंग्स के अंदर आपने दोस्तों सुना होगा एक सबसे छोटी इकाई होती है जिसका नाम है एलुलाई, उसके अंदर जो ऑक्सीजन है वो आसानी से जा सके, इसलिए वहाँ पे एक ट्यूब इंसर्ट की जाती है। तो दोस्तों, इस तरह से एक जो वेंटिलेटर मशीन है वो यूज़ की जाती है। अगली वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों कि वेंटिलेटर मशीन किस तरह से फंक्शन करती है, और लंग्स के बारे में हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे कि जो नॉर्मल ह्यूमन बॉडी का जो लंग्स है वो किस तरह से काम करता है। धन्यवाद दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही।